Assalamu alaikum. Welcome to Coffee with CEO, a great initiative by CEO Club Pakistan, in which we call upon different CEOs to share their success story with the public and especially the youth. So I'm really very glad today to have a young entrepreneur, Yasir Bucha, who is the managing director for CAPTAIN Developers, and also who is developing a very big hospital in Multan by the name Bucha International Hospital. So thank you for coming up. Now I would like to ask, what is this CAPTAIN Developers and what you people are doing in Multan? Right. Thank you so much for inviting me, Ji. CAPTAIN Developer is a company formed by my father. Okay. My father was actually a captain in PIA. So he has served there for 38 years. Oh, for how many years? 38 years. And after that, when he came back to Multan, because we belong from Multan, so hamari jo abai zameen padi hui thi uske upar, we started developing a community living housing scheme. Unfortunately, Multan mein us waqt tak ye scenario tha ki proper organized gated communities available nahi thi. Done. आपके बहुत अच्छे अच्छे घर बने होते हैं, मगर उसके बीच में गलियां बहुत छोटी छोटी होती हैं, दो गाड़ियां गुजर नहीं सकती हैं, सीवरेज का प्रॉपर इंतजाम नहीं होता, एंड ऑल दोस सर्विसेज जो कि आपको लिविंग एक सोसाइटी, देयर वाज नॉट अ डेवलप्ड प्रॉपर सोसाइटी देयर इन मुल्तान दैट टाइम. सो ही केम अप विद द आईडिया एंड ही सेड के यार लेट्स स्टार्ट बिल्डिंग दैट. सो वी स्टार्टेड दिस इन अराउंड 2009, दिसंबर 2009. We did the first launch. It's like a only 9 years back. Ji. Actually 8 years because 8 years. December tha. December 2009. I joined in 2011. मैं उससे पहले आता जाता रहता था. I was working. हमारा एक बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट था. हमारे वालदैन की तरबियत ये थी कि आपको पढ़ा लिखा दिया, नाउ गो एंड डू समथिंग ऑन योर ओन. जी. तो हम सारे बहन भाई जो है, हम सब ने अपना अपना काम कोई ना कोई करना शुरू किया. सो आफ्टर माई एजुकेशन आई केम बैक, आई वर्क विद डिफरेंट कंपनीज. लास्टली आई वॉज इन मोबलिंक, आई वॉज हेडिंग देयर आई टी सेक्शन, आई टी ऑपरेशन. बस फिर वालिद साहब ने बुलाया जी. एंड सो यू केम बैक इन 2009 टू दिस कैप्टन डेवलपर्स. 2011 टू दिस कैप्टन डेवलपर्स. सो फ्रॉम हाउ मच एरिया यू पीपल स्टार्टेड दिस कैप्टन प्रोजेक्ट? हमने स्टार्ट किया था जी 200 एकड़ से. 200 एकड़ से. एंड दिस ऑल वाज अमंग वन एट द सेम प्लेस. जी. वन हाउसिंग सोसाइटी इट वाज. जी. इंटरेस्टिंगली ये हमारी अबाई जमीन है. ठीक है जी. तो उसी के ऊपर हमने बेसिकली हाउसिंग स्कीम बनाई है. Okay. और उसके बाद फिर फर्दर एक्सटेंशन करते रहे हैं साथ वाले एरियाज जो है. नाउ यू प्लीज कैन टेल मी दैट हाउ मेनी इज विद कैप्टन डेवलपर्स नाउ, हाउ मेनी एरिया इज विद कैप्टन डेवलपर्स? तकरीबन 300 प्लस एकड़ है. अच्छा, दैट मींस यू एक्वायर्ड 100 मोर. जी. Now you are into 300. Short slots में हम लेते रहे हैं, थोड़े थोड़ा लेते रहे हैं, फिर उसको merge करते रहे हैं. अब होता ये है कि there is a procedure of getting it merged. आपकी जो development authority होती है, उसके साथ आपने इसको approve कराना होता है. Once it is approved, then you start developing, and then there is a whole procedure जो कि आप करते हैं. तो हमारी extensions in the line हैं, कुछ approve होने वाली हैं, कुछ का भी हमने approval के लिए डाला हुआ है. And they all are with the name of this Captain Developers. या आप सब के कोई different नाम? जो product का नाम है, जो project का नाम है, that's Butch Executive Business. Why it is Butch? Because that the name of that area was Butch. Okay. My name is Bucha, Yasir. Okay. Bucha. Hmm. And the clan Butch is from that place. Oh. Community and then Butch and Buchas तो together. हमारे वालिद साहब का जो basically point of view था वो ये था कि I want to put the name of the family in here so that my children and their children they always be, remember so, कि उनकी family का नाम लगा हुआ है, and they don't do any misconduct. It's beautiful. It's beautiful. So that's the idea. Okay, so now tell me about the hospital project. Now you people are doing this a property project, and now further now you people are doing a hospital project. Okay, मैं थोड़ा सा यहाँ पे differentiate करना चाहूँगा. We are not doing a property project. ठीक है. I do not consider myself as a real estate business person. Okay. Because जिस तरह हमारे मुल्क में real estate हो रही है, जैसे बाहर के मुल्कों में भी होती है, हम थोड़ा सा different तरीके से कर रहे हैं. Okay. हम अपने प्रोजेक्ट में इन्वेस्टर्स को नहीं लाते, हमारा बैलेटिंग सिस्टम नहीं होता. हम जब किसी को कोई प्लॉट देते हैं तो उसको वही प्लॉट ही देते हैं. ऑल दो वी हैव दिस प्रोविजन इन द एग्रीमेंट कि अगर कल को किसी वजह से कोई जगह चेंज हो जाए तो हम कर सकते हैं. द बेसिक आइडियोलॉजी इज दैट आई थिंक एवरीथिंग, हर सेल, हर बिजनेस कहीं ना कहीं इमोशन से जुड़ा होता है. आप जब किसी को घर की जगह बेचते हैं तो वो उस दिन से सोचना शुरू कर देता है कि एक दिन या मेरा घर होगा,
मैं आऊंगा, ये सड़क होगी सामने, ये नजर आएगा. सो वी डोंट वांट कि जिस शख्स को जो जगह दी जाए उसको ये बताया जाए कि अब आपका 2 किलोमीटर पीछे है यहाँ से घर. सो बेस्ड ऑन दैट थॉट हम इस तरह करते हैं. दूसरा हम वैल्यू एडिशन की तरफ जाते हैं. हमने इस पूरे एरिया में कम्युनिटी लिविंग दी हुई है. फॉर एग्जांपल अगर कहीं पे डेवलपमेंट अथॉरिटी की रिक्वायरमेंट है कि आपकी 30 फीट की रोड होनी चाहिए तो हमने 40 फीट की दी हुई. अच्छा. है होना चाहिए 40 फीट तो हमने 50 फीट दिया हुआ. बहुत से लोगों ने जब हमने बिजनेस शुरू किया तो बहुत से लोगों ने ये कहा कि आप बेवकूफी कर रहे हैं बिकॉज असल में तो जमीन बेचनी होती है. ठीक है, व्हाई यू आर गिविंग एक्स्ट्रास टू. हां ठीक है. हमारा आइडिया बड़ा सिंपल था कि अगर आप एक जगह की वैल्यू और सर्विसेज अच्छी कर देते हैं तो उस छोटे लैंड की प्राइस ऑटोमेटिकली ज्यादा बढ़ जाती है. देन सेकेंडली हम एक और चीज जो कर रहे हैं वो ये कर रहे हैं, आई डोंट नो लैंड बिजनेस में जिस तरह होता है, हमारा जो मरला होता है वो पूरे 30 गज का होता है. इट इज नॉट द स्मॉलर मरला. सो हमारा जो 17 मरले का प्लॉट है वो लाहौर के एक कनाल के प्लॉट से 10 स्क्वायर यार्ड बड़ा. I got it. So ये हम एक एडिड बेनिफिट देते हैं. Let's all of us go and get a plot there in Bhuchindas. तो ये एक एडिड बेनिफिट होता है जी कि जब आप आते हैं तो आपको बेसिकली आप कनाल का प्लॉट ले रहे हैं मगर आपको जगह बड़ी मिल रही है. तो आपके कमरे खुले होते हैं, एवरीथिंग. क्या क्या ऑल दिस व्हाटएवर यू आर टेलिंग मी जो आप एक्स्ट्रा बेनिफिट्स देते हैं इससे खुशी को आप थोड़ा एक्स्ट्रा बेनिफिट मैं नहीं कहूंगा. आई थिंक दैट्स अ वैल्यू एडिशन जो हम दे रहे हैं. एट द एंड ऑफ द डे हम अपनी सेल के लिए ये मार्केटिंग पॉइंट्स दे रहे हैं. तो जब किसी को कोई चीज खरीदते हुए एक इमोशनल फीलिंग भी अच्छी होती है तो उसका दिल ज्यादा बनता है उसकी तरफ जाने का. दिस इज वन ऑफ द रीजंस. आई मे बी रॉन्ग इन सेइंग दिस बट आई थिंक प्रोबेबली पाकिस्तान में We have set the standards. Been the yes. fastest yes. populated. Yes, yes, yes. Because when I was googling you, so that this Haan came, I said I read the remarks of the people. So that's why I was very interested to call you up here. हमने 2015 में जी basically possession देने शुरू किए. अच्छा. First year बड़ा मुश्किल होता था, लोग आते नहीं थे. Things take time and everything. बट उसके बाद लोगों की इतनी ज्यादा डायरेक्शन बनी कि इस वक्त तकरीबन 500 फैमिलीज आर लिविंग देयर. अच्छा माशाल्लाह. इन फ्रॉम 2000 जब से आपने पोजीशन दिया है फ्रॉम 2015 टिल 2008 विद इन 3 इयर्स यू हैव गिवन 500 पोजीशंस. हां जी. और अब बहुत सारे लोग घर बना भी रहे हैं. मेनी पीपल आर कमिंग. अभी और आप कितना एक्सपेक्ट कर रहे हैं इस वक्त जी? हमारे 178 विलास डेवलप हो रहे हैं राइट नाउ जो कि मोस्टली लोग खुद बना रहे हैं. तो ये इतने थोड़े अरसे में इतना सारा सफर. आई थिंक जी सबसे पहले तो अल्लाह ताला की मेहरबानी है. ऑनेस्टली हम इतने अकलमंद नहीं है कि हम ये चीजें कर सकें बट जो हमने की है वो मैं आपसे शेयर कर सकता हूँ. हमने एक तो चंक्स में डेवलपमेंट नहीं की. ठीक है. हमने पूरे एरिया का इंफ्रास्ट्रक्चर इकट्ठा डेवलप किया. ठीक है. जो कि इनिशियली बहुत ज्यादा कॉस्ट हैवी था. हाँ. मगर उसके दो बड़े बेनिफिट होते हैं. एक बड़ा बेनिफिट ये होता है कि जब लोग वहां पे आते हैं तो उनको सब कुछ तैयार नजर आता है. So, एक फीलिंग आती है कि यार यहाँ पे शुरू करते हैं. Instantly they want to buy. Instantly they want to buy. Secondly, इसका जो सबसे बड़ा फायदा है वो ये है कि आपने जो एक्सपेंस शुरू में कर दी है आज वो चीजें बहुत ज्यादा महंगी हो चुकी हैं. हाँ. आपका सीमेंट अगर 250 रुपए का था, आपकी ईंट, आपकी बजरी, exactly. तो कॉस्ट बेनिफिट होता है. थर्डली हमने शुरू में क्या किया कि हमने तकरीबन 450 घर को डेवलप किया. ओके. और वो हमने ये नहीं किया कि एक ब्लॉक में घर बनाते जाए. हमने मशरूम ग्रोथ की उनकी. कॉस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से हमें वो ज्यादा एक्सपेंसिव पड़ा बिकॉज हमारी पूरी जो मैनेजमेंट की टीम थी वो हमें ज्यादा रखनी पड़ी. डेफिनेटली मेक श्योर के क्वालिटी वर्क हो रहा हूँ. बट उसका फायदा ये हुआ कि जब लोग आके रहना शुरू करते हैं तो उनको इतनी मशरूम ग्रोथ नजर आती है कि उनको ये नहीं लगता कि यार ये तो भी जगह आबाद होने में बहुत टाइम लगेगा. और हर जगह एक डायरेक्शन बनती है. जब लोग आना शुरू करते हैं तो फिर सारे लोग पीछे जाने. क्या मैं ये कह सकती हूँ कि आपकी ये बुच व्हाट यू कॉल इट बुच कॉलोनी और बुच विलास ने स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंप्रूव किया इन मुल्तान? आई वुड लाइक टू एग्री टू दैट. हां बिकॉज़ आई हैव सीन द स्टेटमेंट्स ऑन इंटरनेट. मेरे नजदीक जी आई थिंक मुझे नहीं पता लोग भी ये कहते हैं बट आई वुड रियली वॉन्ट टू से दिस ओवर हेयर एज एन अपॉर्चुनिटी. आई थिंक मेरे वालिद साहब का एक बहुत बड़ा एहसान होता है बिकॉज इससे पहले हाउसिंग कम्युनिटी का बिल्कुल भी रुझान नहीं था मुल्तान में. हाउएवर वी वर द पायनियर्स. हमारे बनाने के बाद नाउ यू विल बी अमेज्ड. पीसी इज देयर, डीएचए इज देयर, रॉयल ऑर्चर्ड इज देयर, इजार मन्नू इज देयर, सिटी डेवलपर इज देयर. सारे के सारे बड़े डेवलपर्स वहां पे. एक आई थिंक लोगों को ये फील हुआ कि यार इसकी जरूरत है इसे. जब एक चीज चलना शुरू हुई तो लोगों को फील हुआ अपॉर्चुनिटी नजर आई. अपॉर्चुनिटी नजर आई. दूसरा इन सब के आने से
हमें भी अपने टोस पे खड़ा होना पड़ा कि जितना कंपटीशन आता है हर कोई अपनी क्वालिटी को, तो आई थिंक सारों का सबको बेनिफिट। नाउ टेल अस अबाउट योर हॉस्पिटल प्रोजेक्ट। ओके, आई एम प्राइमरली एन इंजीनियर बाय एजुकेशन एंड आई डिड माय बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन मास्टर्स एंड देन मास्टर्स विद मेजर्स इन आईटी। मेरा मेडिकल से कोई ताल्लुक नहीं है। जब आप एक हाउसिंग स्कीम अप्रूव कराते हैं तो उसके अंदर एक लैंड होता है और उस लैंड के अंदर आपने डेडिकेट करना होता है, यहाँ पर स्कूल्स होंगे, हॉस्पिटल होगा यहाँ पर। सो हमारे पास भी एक हॉस्पिटल का लैंड था और हमारे जेन में ये था कि हॉस्पिटल डॉक्टर ही बनाते हैं, तो कोई डॉक्टर आएंगे और डॉक्टर आके हॉस्पिटल बना देंगे। हमने अभी तक जो भी बनाया हमने कोशिश की है कि कुछ डिफरेंट करें, कुछ अच्छा क्वालिटी का करें। हमने वहाँ पर कमर्शियल मॉल बनाया हुआ है जहाँ पे सिनेमाज हैं, एक सिनेमा इज अराउंड 350 सीट्स, 400 सीट्स। लोग बहुत इंजॉय करते हैं, उस जगह पे आते हैं, उसको देखते हैं। देन देर इज अ मार्की ओवर देयर। सो जो भी हम चीज़ बनाते हैं हम कोशिश करते हैं कि बेहतर तरीके से बनाएं। देन वी मेक श्योर कि देर इज एम्पल पार्किंग। जितनी अथॉरिटीज की रिक्वायरमेंट है हम कोशिश करते हैं उससे थोड़ी सी ज़्यादा पार्किंग है, क्योंकि हमारे मुल्क में पार्किंग का बहुत बड़ा इशू है। Why I am telling you all this is कि क्योंकि हम चाहते हैं कि चीज़ अच्छे तरीके से बनाए, तो जब हमने different doctors से मिले जो लोग आए और उनका interest था, no offense to them, but हमें लगा ये कि वो probably hospital नहीं बनाना चाह रहे, वो medical complex बनाना चाह रहे हैं। हमारे यहाँ एक रुझान है कि हम चार clinics के साथ एक छोटा सा reception बना के एक hospital बना देते हैं। हम लोगों ने ये feel किया कि probably this is not the right way. सबसे पहली चीज, किसी भी चीज को आई थिंक लिटमस पेपर टेस्ट ये होता है कि अगर कल को खुदा ना करे मुझे जरूरत पड़े हॉस्पिटल, तो क्या वो प्रॉपर हॉस्पिटल है? सो मुझे इतना तो बनाना चाहिए जहां मैं उस पर जाऊंगा। सो बेस्ड ऑन दैट वी केम अप विद दिस आइडिया। और हमारे यहाँ कई लोग इस तरह भी करते हैं कि वन फाइन डे दे प्लान एंड कि जी हॉस्पिटल बनना चाहिए और अगले दिन हॉस्पिटल बन जाता है। बिकॉज मुझे इस चीज का कुछ नहीं पता था और आज भी मुझे नहीं पता, आई एम ए स्टूडेंट, मैं सीख रहा हूँ एंड आई विल कीप ऑन लर्निंग। सो उसके लिए हमने कंसल्टेंट्स हायर किए, उन कंसल्टेंट्स के साथ हमारी डिस्कशन हुई, सारा कुछ हुआ। यहाँ तक कि हमने 2 साल सिर्फ प्लानिंग में लगाए हैं, उसके डिज़ाइन में, फ्लोर लेआउट्स में, कंटामिनेशन फ्लो के अंदर, जो आपका पेशेंट फ्लो होता है उसके अंदर, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को फॉलो किया है। बाहर के मुल्कों में जाके मैंने हॉस्पिटल्स देखे हैं, ना सिर्फ कि मैंने हॉस्पिटल विजिट किए हैं, वहाँ की ऑपरेशनल टीम से मिला हूँ, उनके बैक एंड सर्विसेज देखी हैं किस तरह होती हैं, पाकिस्तान में विजिट किया डिफरेंट हॉस्पिटल्स को, जस्ट टू अंडरस्टैंड कि ऐसी कौन सी चीजें हैं जो हमें इम्प्रूव करने की जरूरत है और ऐसी कौन सी गलतियां हैं जो किसी और ने की हैं और वो हम मत करें, एटलीस्ट हम वो ना करें। हम नई गलतियां करेंगे, वी आर ह्यूमन बीइंग्स, बट एटलीस्ट हम वो गलतियां ना करें। सो बेस्ड ऑन दैट वी हैव केम अप विद दिस आइडिया कि हम एक हॉस्पिटल बना रहे हैं। इट इज गोइंग टू बी अ जनरल हॉस्पिटल, ये कोई सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नहीं है, इट इज गोइंग टू बी अ जनरल हॉस्पिटल। इसमें कुछ चीजें टर्शियरी लेवल की होंगी जो कि उस एरिया की रिक्वायरमेंट होगी। फॉर एग्जाम्पल कार्डियोलॉजी टर्शियरी लेवल की होगी, ऑब्स्टेट्रिक जो है वो टर्शियरी लेवल का होगा, मगर ऑनकोलॉजी टर्शियरी लेवल की नहीं होगी एट द स्टेज, बिकॉज उसके लिए आपको प्रॉपर सुपर स्पेशलिटी में जाना पड़ता है। देन वी इंटेंड टू बिल्ड अ मेडिकल कॉलेज एंड अ टीचिंग हॉस्पिटल इन द नेक्स्ट फेज। मेडिकल कॉलेज एज वेल, ओके। This makes this whole thing makes a business sense. आपके जो customers होते हैं वो basically patient नहीं होते हैं किसी इस business के अंदर। आपके customers patient होते हैं, आपके customer patient के लवाकीन होते हैं सबसे ज्यादा, आपके customer doctors होते हैं, आपका customer आपका staff होता है, staff होता है। We have to think about everybody. अगर आपने एक अच्छा institution चलाना है तो आपको हर चीज के बारे में सोचना। So at what stage is this hospital on now? Hospital की जो construction हो रही है, okay. अभी हम third floor इसका बन रहा है। द इंफॉर्मेशन इज ऑन द फेसबुक और वेबसाइट के ऊपर सारा कुछ पड़ा हुआ है। थर्ड फ्लोर अभी बिल्ड हो रहा है, इसका टोटल जो नंबर ऑफ फ्लोर्स हैं जी, इट्स ग्राउंड प्लस 5, सॉरी बेसमेंट प्लस 5, और उसके अंदर बेसिकली। सो व्हेन यू आर प्लानिंग टू इनॉग्रेट इट, आपका क्या ख्याल है कब तक ये कंप्लीट होगा? आई थिंक जी समवेयर इन जनवरी 2021 इंशाल्लाह। हाँ जी इंशाल्लाह, बट इंटरनली हमारा प्लान है कि हम उससे पहले सॉफ्ट लॉन्च कर देंगे, चल रहे हैं, जिसमें हम कुछ एरियाज को स्टार्ट। सो हाउ मेनी एम्प्लॉइज आर वर्किंग विद दिस बुच, दिस कैप्टन डेवलपर्स एंड देन दिस ऑल टुगेदर, इज इट अ ग्रुप और यू आर डीलिंग बोथ ऑफ देम सेपरेटली? जी, कैप्टन डेवलपर इज बेसिकली अ पार्टनरशिप कंसोर्शियम ऑफ माय फादर एंड 3 sons. ठीक है। एंड दिस हॉस्पिटल इज ऑल्सो फादर एंड 3 sons. There are 2 different companies. One is a partnership consortium and the other is a private limited company. ठीक है। And number of employees in both of them? Number of employees vary करते हैं जी। हमारे तो because contractors and I understand. But in general, हमारे जो full time employees हैं जी, वो कुछ sales के लोग हैं, कुछ accounts के लोग हैं,
इसके अलावा हमारे जो बाकी लोग हैं वो पार्ट टाइम होते हैं, ठीक है, जिसके अंदर फॉर एग्जांपल आपके सेल्स के कुछ लोग आते हैं जो कमीशन की बेस पे काम करते हैं, आपकी मार्केटिंग, सो नंबर ऑफ एम्प्लॉइज टोटल ऑल टुगेदर व्हिच मे कैन फ्लक्चुएट, वी डू अंडरस्टैंड नंबर ऑफ एम्प्लॉइज, जी मैं वही सोच रहा हूं कि मैं व्हाट शुड बी द करंट नंबर ऑफ एम्प्लॉइज, बिकॉज फॉर एग्जांपल मेरी जो हॉस्पिटल की कंस्ट्रक्शन टीम है दे आर नॉट माय परमानेंट एम्प्लॉइज, सो अगर मैं परमानेंट देखूं तो प्रोबेबली समवेयर अराउंड 100, ठीक है, ओके, सो व्हाट्स योर स्टांस ऑन लीडरशिप यासिर? You was working with someone else. You was working with brands before. Now you are an entrepreneur. ये बड़ा एक flashy word है आजकल, leadership, entrepreneurship and this and that. Leadership क्या होती है? Leadership यही होती है कि सबसे पहले आपको अपने आप को ठीक करना है, आपको एक vision बनाना है, उस पर focus करना है, आपको फिर एक team hire करनी है, उसके साथ आपने विजन शेयर करना है और इंश्योर करना है कि उनको विजन समझ आए, तो फिर वो आपके साथ चलेंगे, और फिर अगर आप मिलके कोई अच्छा काम कर लेते हैं तो यू आर लीडर। हाउ डू यू वांट टू इंप्रूव एज अ लीडर? टू इंप्रूव माय सेल्फ। व्हिच एरियाज? गुस्सा कंट्रोल करना है, ज्यादा कुछ पढ़ना है, व्हाट एरिया? हर चीज में इंसान को इंप्रूवमेंट की जरूरत होती है। गुस्से वाली आपने बात की है, आई हैव ट्राइड टू लर्न दैट। पढ़ाई की आपने बात की, आई हैव ट्राइड टू लर्न दैट। एवरी हर चीज में इंसान कोशिश करता है इंप्रूव करे। आई थिंक लीडरशिप में जो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज मेरे नज़दीक होती है वो ये होती है कि सिर्फ प्लान करना और विजन रखना काफी नहीं होता, आपको उस जगह पहुंचना भी होता है, एग्जीक्यूट भी करना जी होता। सिर्फ ये बात कर देना कि यार यूं यूं होगा, ये लॉ होगा, लॉ तो बहुत चीजों के बने हुए हैं, बट अगर इम्प्लीमेंट नहीं होंगे, अगर आप फाइनल अपने रिजल्ट तक नहीं पहुंचेंगे तो मेरा ख्याल उसका फायदा नहीं होता। एंड देन वन थिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, आपको कोई भी गोल करने के लिए, कोई भी गोल अचीव करने के लिए आपको छोटे गोल्स को अचीव करना होता है। आपका प्लान पहले दिन से क्लियर होना चाहिए। ये ऐसा नहीं होना चाहिए कि अच्छा आजकल फॉर एग्जांपल इन हॉस्पिटल मैं बना रहा हूँ, दो साल गुजर गया और मुझे पता लगा यार डायलिसिस का बिजनेस बड़ा अच्छा, अच्छा एक डायलिसिस का विंग डाल दो। दिस इज नॉट हाउ यू शुड वर्क, इट मस्ट बी ऑन द फर्स्ट डे। फॉर एग्जांपल मैंने अपने डिजाइनर्स को जब ये डिजाइन हमने फाइनल किया था, मैंने साइन ऑफ किया था, तो मेरी जो बेसिक रिक्वायरमेंट मैंने उनको बेसलाइन दी थी वो ये दी थी कि जब हम ये साइन ऑफ कर लेंगे और अगर हमने एक ऐसा कमरा बना दिया जिसका कोई दरवाजा नहीं है तो हम डिजाइन चेंज नहीं करेंगे। जब बन जाएगा हम चेंज रिक्वेस्ट की बेस पे उसके अंदर दरवाजा डालेंगे। बिकॉज हमारे यहाँ होता ही है कि हम एक चीज बनाते हैं और उसमें हम इतनी चेंजेस डालते हैं कि वो चीज बिल्कुल खिचड़ी बन जाती है। सो हाउ मच डू यू बिलीव ऑन एम्प्लॉय ट्रेनिंग, कोचिंग, मेंटोरिंग? आई थिंक बहुत ज्यादा जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है। बिकॉज हर डू यू एलोकेट सम स्पेसिफिक बजट या आप खुद ट्रेन करते हैं? नहीं जी, अभी हमने कोई बजट एलोकेट नहीं किया हुआ, अभी हम करते ही हैं कि एज पर नीड बेसिस हम स्पेसिफिक ट्रेनिंग्स करा देते हैं, बिकॉज वी आर अ ग्रोइंग ऑर्गेनाइजेशन। हम अभी बिल्कुल भी डेवलप नहीं हुए हैं। मैं जब यहाँ पे आया था तो मेरा सबसे पहला प्लान ये था कि मुझे इस ऑर्गेनाइजेशन को एक कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर में करना और भी स्टेबल करना है। मैं आज तक कर नहीं पाया हूँ, बट आई एम ऑन दैट वे। हमारे शुरू में डिपार्टमेंट्स भी नहीं होते थे, हमारे इंडस्ट्री भी ऐसे है, सारा कुछ है। दूसरा हमारे यहाँ एक बड़ा सिंपल सा इस इंडस्ट्री के अंदर एक फिनोमेना है कि हम नॉर्म्स पे बहुत ज्यादा बिलीव, बहुत ज्यादा नॉर्म्स को बहुत सख्त तोड़ने की जरूरत होती है। नॉर्म्स इसलिए नहीं तोड़ने होते क्योंकि आपने चीज खराब करनी होती है, नॉर्म्स इसलिए तोड़ने होते हैं क्योंकि आप समझना चाहते हैं उसको। बहुत सारे नॉर्म्स सही होते हैं मगर बहुत से नॉर्म्स ऐसे हैं जो कि लथार्जी की वजह से हमने एक्सेप्ट कर लिया होता है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज बताता हूँ और जितने भी लोग इस फील्ड में हैं वो शायद एग्री करें। एक स्टैंडर्ड नॉर्म है कि जब भी आप कोई घर फिनिश कर रहे होते हैं तो आपका 5% का वेस्टेज होता है हर चीज के अंदर, टाइल्स के अंदर, चीजों के अंदर, कि आप 5% एक्स्ट्रा चीज लेते हैं सो दैट आपका जो वेस्टेज है वो कवर हो जाए और आपकी चीज पूरी हो जाए। मैंने इस नॉर्म को चैलेंज किया बिकॉज जब मैं इस प्रोजेक्ट में गया तो आई केम फ्रॉम मोबलिंक, वहां पे ऑफिस स्ट्रक्चर था, सारे पढ़े लिखे लोग थे, कोई मास्टर्स है, कोई बैचलर्स है, कोई PhD है, बड़े डिफरेंट तरीके से काम होता था वहां पे। जब मैं यहाँ पे आया तो यहाँ बिल्कुल डिफरेंट कॉन्सेप्ट था, ठेकेदार थे, लेबर थी, सारा कुछ था। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पहले समझना होता है चीज को। सो समझने के लिए व्हाट आई डिड वाज कि आई एंटर्ड इनटू द प्रोजेक्ट। आई रिमेम्बर कि पहले दो सालों में मैंने एक CD70 रखा हुआ था और एक पटका होता था मेरे गले में और गर्मी मुल्तान की बहुत होती है, बहुत होती है। तो मैं पूरे दो साल साइट पे होता था टू मेक श्योर कि मैं ये चीजें सीखूं। एंड आई एम वेरी प्राउड टू से दैट कि मैंने प्लस्तर अपने हाथ से किया हुआ है, मैंने ईंटें अपने हाथ से लगाई हुई हैं, मैंने पेंट अपने हाथ से किया हुआ है, मैंने कमोड अपने हाथ से लगाए हुए हैं, मैंने सिंक अपने हाथ से लगाया हुआ है, मैंने एल्युमिनियम, वो भी किसी के लिए, सबसे मजे की बात, टू लर्न इट, टू लर्न इट।
जब आप ये लर्न कर लेते हैं तो फिर आपको पता है कि प्रॉब्लम कहां से, एसओपीज बनाते हैं, फिर आप प्रोसीजर्स बनाते हैं। अब जब एक घर के एक वॉशरूम की रिक्वायरमेंट आती है कि इसके कमोड लगने के लिए 5 थिंबल चाहिए, तो मुझे आपको पता होता है कितने नहीं चाहिए। ओ, सो दिस इज समथिंग जो कि आप बेसिकली एसओपीज की तरफ लेके जाते हैं और चीजों को करते हैं। सो इन सारी चीजों को जब आप जहन में रखते हैं एंड यू ट्राई टू ग्रो, तो इसमें लर्निंग ऑफकोर्स आपको चाहिए। आपका जो क्वेश्चन था लर्निंग का, मैं उसके ऊपर वापस आना चाहूंगा कि लर्निंग के अंदर एक तो हैंड्स ऑन काम करने की जरूरत, और खुद सीखने की भी कोई थोड़ी सी आपको चैलेंज जरूर करना चाहिए। आप कोई भी लर्निंग लेते हैं, वो जितना मर्जी इंटेलिजेंट आदमी हो, आपको उसको एक दफा अपने ब्रेन से जरूर गुजारना चाहिए। आई एम श्योर उसकी बातें सही होंगी। इसी तरह फॉर एग्जाम्पल जब मैं मोबाइलिंग से वापस गया था, तो मुझे बहुत ज्यादा ये फीलिंग हुई थी कि मेरी लर्निंग खत्म होती जा रही है, मुझे ट्रेनिंग्स नहीं मिल रही हैं, कुछ नहीं हो रहा। दैट इज वन ऑफ द रीजंस मैंने ये एंटरप्रेन्योर्स ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन की थी, जिसकी अभी हम बात कर रहे थे। ओके, ईओ जी, जिसमें कि हमारी रेगुलर ट्रेनिंग्स होती हैं और सारा कुछ सीखने को काफी मिलता है। सो इसी तरह टीम्स की भी, फॉर एग्जाम्पल हमारा जो कमर्शियल मॉल है, उसके अंदर हमने एक जिम बनाया हुआ है। उस जिम के अंदर जो ट्रेनर्स हैं, उनकी प्रॉपर ट्रेनिंग के अब हम प्लान्स कर रहे हैं कि उनको किस लेवल की, ग्रेड ए, ग्रेड बी, ग्रेड सी की कौन कौन सी ट्रेनिंग्स करानी है, सारा कुछ। तो यस, ट्रेनिंग्स की बहुत ज़्यादा जरूरत होती है। अकाउंट्स की टीम्स हैं, उनकी ट्रेनिंग की जरूरत होती है। सेल्स की टीम की ट्रेनिंग बहुत ज़्यादा, मैंने ऐसा फील किया जिस तरह का हमारा काम है, उसके अंदर प्रॉपर सेल्स की ट्रेनिंग नहीं अवेलेबल। आपकी फार्मास्यूटिकल के लिए अवेलेबल है, आपकी सप्लाई चेन के लिए अवेलेबल है, उसके लिए ठेकेदारी अवेलेबल है, बस दैट्स ऑल। उसके अंदर प्राइमरली व्हाट आई ट्राइड टू डू वाज कि मैंने कोशिश की है कि मैं लोगों को ट्रेन करूं। सो मैंने जो ट्रेन किया, मुझे नहीं पता सही किया कि नहीं किया, बट जो मैं कोशिश करता हूं उनको ट्रेन करने की, दो चीजें मैं उनको ये कहता हूं। हमारे यहाँ यूजली होता है कि कोई बंदा घर लेने के लिए आया, तो वो पूछता है जी कि अच्छा ये दरवाजा कौन सा होगा, वो जी आप फिक्र ना करें, टीक का लगा देंगे। अच्छा तो ये खिड़की जो है ये पीवीसी की होगी या एल्युमिनियम की होगी, सर जो आप कहेंगे कर देंगे, और बाद उसमें में सेल करनी होती है। और बाद में जो ऑपरेशन टीम है उसको बहुत सारे चैलेंज होते हैं। तो एक तो ये चीज है कि यू हैव टू एक्चुअली टेल व्हाट देयर इज, और आपको बताना है ये है। यस, इफ यू नीड एन इंप्रूवमेंट देयर इज अ कॉस्ट एसोसिएटेड टू इट, वो एक डिफरेंट स्टैंडर्ड का उसके अंदर लग सकता है। सो एवरीथिंग इज इन ब्लैक एंड व्हाइट ना। सेकेंडली जो बहुत ज्यादा जरूरत होती है मेरे ख्याल से इस किस्म के प्रोफेशन में, सेल्स में और हर जगह सेल्स में, आप जो चीज बेच रहे होते हैं वो आपने नहीं बेचनी होती। दैट्स द बेसिक आइडिया। आपको अपने आप को बेचना होता है। व्हेन आई से कि आपको अपने आप को बेचना होता है, आपको ये बताना होता है कि अगर मेरे मुंह से ये बात आ रही है तो ये ऑथेंटिक है। हाँ। अब इसमें दो किस्म के लोग होते हैं। एक वो लोग होते हैं जो बातें बड़ी अच्छी करना जानते हैं और इवेंचुअली लोग उनसे नुकसान उठाते हैं। ऐसे कुछ और लोग भी होते हैं जो कि एक्चुअली सही बात कर रहे होते हैं। अब ये जजमेंट उस बायर की होती है कि वो किस तरह उस बंदे को जज करता है। सो आई ट्राई कि हम पॉजिटिव साइड पे इसको लेके चलें। व्हाट्स योर स्टांस ऑन वुमेन एम्पावरमेंट? कितनी खवातीन हैं आपके कैप्टन डेवलपर्स में? अभी तो खैर हॉस्पिटल इज अंडर कंस्ट्रक्शन। ओके, एक तो ये सवाल ऐसा है बड़ा कॉन्ट्रोवर्शियल है। अच्छा, दूसरा ये है कि इस पे मैं पब्लिकली पहले तो जवाब नहीं देना चाहूंगा, बट अगर आप कहेंगे तो मैं दे दूंगा, उसके बाद बहुत सारी बहस स्टार्ट हो जाएगी। व्हाट इज वुमन एम्पावरमेंट इफ आई मे आस्क यू? मतलब डू यू बिलीव ऑन इक्वल अपॉर्चुनिटी? आर यू एन इक्वल अपॉर्चुनिटी एम्प्लॉयर? क्या आप खवातीन को कोई फौकियत देते हैं और कोई डे केयर रखते हैं? क्या आप प्रेफर करते हैं कि आपके पास खवातीन वर्कर्स भी काम करें? एज फार एज द ऑर्गेनाइजेशन इज कंसर्न और एम्प्लॉय स्ट्रक्चर इज कंसर्न, ऑफकोर्स सबसे पहला जो बेनिफिट होता है मिक्सड एम्प्लॉयज का, वो ये होता है कि आपकी परफॉर्मेंस इम्प्रूव होती है। आप एक दूसरे से कंपटीशन में आते हैं और उस कंपटीशन की बेस पे लोग बेहतर से बेहतर परफॉर्म करते हैं। एज फार एज देयर राइट्स आर कंसर्न, जो कि गवर्नमेंट बेस्ड रूल्स की बेस पे होते हैं, आपका प्रेगनेंसी बेस्ड जो डेज ऑफ होते हैं या मेटर्निटी रिलेटेड चीज़ें होती हैं, वो सारी भी अपनी जगह हैं। बट आई डोंट नो इफ आई शुड से दिस और नॉट, बट अनफॉर्चुनेटली मुझे ऐसा लगता है हमारे मुल्क में और इवन दुनिया में भी मैनिपुलेट ज्यादा करते हैं, मैनिपुलेट ज्यादा करते हैं। मैं एक चीज आपसे कहना चाहूंगा, इस पे सोचिएगा और अगर आपको सही ना लगे तो मुझे जरूर बताइएगा। हम अक्सर इक्वल राइट्स की बात करते हैं, डन, कि मेल और फीमेल के इक्वल राइट्स हैं। आई एग्री विद दैट, आई डू नॉट डिसएग्री विद दैट। जहां पर डिसएग्रीमेंट शुरू होता है वो ये है कि सेम राइट्स नहीं है। हाँ, ये बड़ी सिंपल सी बेसिक चीज है। आप विमेन की बात कर रही हैं, माँ से बड़ी क्या चीज होगी? जो माँ का रुतबा है कि उसके पैरों तले जन्नत होती है, इतना बड़ा रुतबा क्या बाप को नहीं मिलना चाहिए?
मगर उसकी वैल्यू कहीं और कुछ और है. दिस इज व्हाट यू आर सेइंग ना. बट यू कैन नॉट से कि अगर वो बंदे को ये मिलेगा तो वही औरत को मिलेगा. मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि राइट्स की वैल्यूज इक्वल डिफरेंट सेम राइट्स. हाँ, ये बड़ी सिंपल सी चीज है. अगर हम ये समझ जाएं तो सारे मसले खत्म हो जाएंगे. जाहिर है मैटरनिटी लीव औरत को लंबी मिलेगी, बंदे को छोटी मिलेगी ना. तो इसी तरह बाकी चीजें भी डिफरेंट पैटर्निटी लीव भी होती है जो कि होनी भी चाहिए. In certain scenarios, yes, जहाँ पे support system नहीं होता. हमारे मुल्क में culture में support system. हाँ, ये तो है वैसे. So, you have to see हर चीज़ अपने exactly बाहर से लेके छापनी. आपको अपने culture के लिहाज से भी उसको देखना. But yes, औरत एक बहुत बहुत important important क्या है? Human being cannot be completed without Adam or Hawa. आप कैसे complete हो सकते हैं ना? Both have to be there. It's the essence. But unfortunately, उसको गलत तरीके से use करना, I think that's bad. Okay, Yasir, you was working for an organization before and now you are an entrepreneur. Mujhe aap ye bataiye, are you happy with the quality of graduates our universities are giving now? Pehle aapke saath colleagues hote the, ab aap logon ko hire karte hain. Kya pehle aur ab mein koi difference hai? Are we better now? No. And why no? Better in a sense ki yes, pehle se hum zarur better hain. Pehle se better hain. Pehle se better hi ho rahe hain. Okay. दो प्रॉब्लम्स मुझे इसके अंदर नजर आती हैं. फॉर एग्जांपल, लाहौर में शायद ज्यादा बेहतर सिनेरियो होगा, मुल्तान में भी इतना बेहतर सिनेरियो नहीं है. एक तो हम करते क्या हैं कि हम एक चीज सोचते हैं और उस पर एक्शन ले लेते हैं. हम उसके रेपरकुशंस नहीं सोचते हैं. फॉर एग्जांपल, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, मैं किसी गवर्नमेंट या किसी पोलिटिकल पार्टी की बात नहीं कर रहा. हमने एक टाइम पे ये सोचा कि गाड़ियां आम होनी चाहिए, तो हमने लीजिंग बहुत ईजी कर दी. हमने ये नहीं सोचा कि हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है उसको सस्टेन करने के लिए. फिर अगले 20 सालों में इंफ्रास्ट्रक्चर पर स्पेंड करते हैं. बिल्कुल सही. तो मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ, ये प्लान करके करना चाहिए. इसी तरह हमने फील किया, बाहर से प्रेशर आया, एजुकेशन एजुकेशन एजुकेशन, वो तो दे दी. एजुकेशन को इतना आम किया कि हर घर में एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है. तालीम के साथ तरबियत बहुत ज्यादा जरूरी है. खाली तालीम से कुछ नहीं होता. अगर खाली तालीम हो तो मेरी तरह के बहुत सारे पढ़े लिखे जाहिल होंगे. आपको तरबियत भी साथ जरूरी होती है. हमारी जो ग्रूमिंग है उसमें हम बहुत ज्यादा लैक करते हैं. मेरे पास बहुत अच्छी यूनिवर्सिटीज़ के मुल्तान के लोग आते हैं इंटरव्यू देने के लिए जिन्होंने एमबीए किया होता है. बट आई एम रियली सॉरी टू से दैट बीइंग एन एमबीए दे डू नॉट इवन नो हाउ टू प्रेजेंट देमसेल्व्स इन एन इंटरव्यू. सो ग्रूमिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, नॉट ओनली इन एमबीए, इंजीनियरिंग में, मेडिकल में. मेडिकल के अंदर पेशेंट के साथ डील कैसे करना है, ग्रूमिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है. 50% patient handle की बहुत ज़रूरी है. ये एम्पथी ऑफ द डॉक्टर पेशेंट को हील करना. हाँ जी. Again, coming back to the hospitals, we are planning to come up with such systems in the hospital कि जब डॉक्टर के पास कोई पेशेंट आएगा तो डॉक्टर की स्क्रीन पे पहले आ चुका होगा किसने कौन है, उसकी केस हिस्ट्री पहले आ चुकी होगी. तो जब वो साहब आएंगे तो डॉक्टर उनसे पूछेगा और खालिद साहब कैसे हैं. खालिद साहब, 2 साल पहले अपेंडिक्स का ऑपरेशन हुआ था, अब आप कैसे हैं. वाओ. सो हाफ ऑफ द टाइम ही इज एट होम. उसको समझ आ गई है कि यार ये बंदा मुझे जानता है. अरे वाह. सो ये बड़ी सिंपल सी छोटी सी चीज है. सो मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि तालीम के साथ तरबियत बहुत ज्यादा जरूरी है. एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू से पहले और आज में बहुत फर्क है. जो मैंने यूनिवर्सिटी में जाकर सीखा वो था, बच्चे मेरा अभी आज 8th ग्रेड में सीख रहे हैं. एजुकेशन बहुत इंप्रूव कर गई है. ग्रूमिंग कितने की है, उस पढ़ने लिखने का फायदा कितना हुआ है. देन सेकेंडली, हमारे यहाँ कॉन्सेप्ट्स नहीं समझाए जाते. मैं जब इंजीनियरिंग के सेकेंड ईयर में था मुझे तब पता चला था कि पाए होता क्या है. अच्छा, पाए. ओके. आज तक हमें ये पता है कि पाए इक्वल 3.14. किसी को ये पता है कि 3.14 क्यों होता है? अगर आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आ जाए ना, तो हाफ ऑफ यू नेवर फॉरगेट पाए. यू विल नेवर फॉरगेट पाए. आपके मैथ्स में बहुत सारी चीजों में पाए यूज होता है, इस तरह और बहुत सारी चीजें. सो आई थिंक कॉन्सेप्ट पे फोकस करने की बहुत जरूरत है. येट अगेन, हम सबकी आदत है, जो कि मैंने भी किया है, कि मैं दूसरों के कीड़े निकाल रहा हूँ. सबसे पहले हमें अपने आप को ठीक करना है, इससे पहले कि हम किसी और को गलत कहें. What is the role that we are playing in this? So I think ये भी करने की ज़रूरत है. Okay, so there are lots of job seekers now in the market. You are in Multan, आपके पास तो बेतहाशा, क्योंकि वहाँ पे opportunities लाहौर से भी काफी कम हो गई हैं. How we can make more entrepreneurs rather than the job seekers? You are a live example, but हम ये कैसे कर सकते हैं? Okay, entrepreneur होता क्या? जो खुद कमाता है, किसी के साथ नहीं होता. Who's responsible? वो self-sustained होता. सेल्फ सस्टेन्ड एक जॉब वाला भी हो सकता. अगेन, मैं वही बात करूंगा, कॉन्सेप्ट पे वर्क करने की बड़ी जरूरत है. बहुत सारे फ्लैशी लव्ज हैं जो हमने आजकल सीखे हुए हैं. एंटरप्रेन्योर होता क्या है? एंटरप्रेन्योर वो होता है जिसका कोई विजन होता है, जिसका कोई एम होता है, जो उसने अचीव करना होता है, और उस एम के बाय प्रोडक्ट्स में से एक बाय प्रोडक्ट पैसा होता है. यस, एग्रीड. हम
somehow हमारी understanding, मैंने ये feel किया है कि ये होती है कि वो जो पैसा खुद कमा लेता है वो is an entrepreneur. जो job कर रहा है वो भी तो पैसा खुद कमा रहा है. मेहनत तो खुद कर रहा है. Entrepreneur वो होना चाहिए जिसका एक aim हो, एक purpose हो जो उसने अचीव करना है, जो किसी को reporting ना हो. Now the question is, अब अगर हम इस definition पे जाते हैं कि entrepreneur कैसे promote किया जाए, मेरे ख्याल से कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो अल्लाह ताला की तरफ से होती हैं. ऑफ कोर्स किसी एक में एक चीज़ स्ट्रांग होती है, किसी दूसरे में दूसरी चीज़ स्ट्रांग होती है. उसके बाद जो घर की तरबियत है उससे बहुत फ़र्क पड़ता है. अगर घर में आपको एंटरप्रेन्योरल पॉइंट ऑफ व्यू से सिखाया जाए तो आपके अंदर एबिलिटी होती है एंटरप्रेन्योरल सीखने की. मैं आई एम नॉट सेइंग कि मुझे ये करना आता है, बट आई विल जस्ट शेयर एन एक्सपीरियंस जो मैं करता हूँ. फॉर एग्जाम्पल, हम जब कभी भी वेकेशन पर निकलते हैं, ड्राइव पर निकलते हैं, दूसरे शहर जाते हैं, तो मेरा जो बेटा है सिंस ही वॉज 5 years old उस वक़्त से हम ये कर रहे हैं कि वो हमारा एक फाइनेंशियल मिनिस्टर होता है उस ट्रिप का. oh. और जो he manages. हाँ जी. पैसे सारे मैं देता हूँ, बट ही टेल्स वेयर टू, हाउ मच टू स्पेंड, वेयर कितने की लेनी है, होटल का रूम कितने का था, पेट्रोल कितने का, खाना कितने का खाना है, जीरो का मीटर था कि नहीं था. वेरी गुड. देन माई डॉटर, उसको हमने बनाया था फैसिलिटेशन मिनिस्टर. ठीक है, वो छोटी है तो उसने ये किया होता है कि अच्छा जी अब तुम बताओ कि ये KFC है, मैकडॉनल्ड है, तो या तो खाना वहां से खाना. अब वो कहती है वहां से खाना, तो बेटा कहता है नहीं, यहां से महंगा होता है. मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि उनके अंदर एक वैल्यू इंजीनियरिंग डालने के लिए. सेकंड एक्सपेरिमेंट जो हमने किया जो कि बड़ा इंटरेस्टिंग था, वो ये था कि हम जब अभी लास्ट ईयर वेकेशन पे गए, तो बच्चे किसी भी शॉप में जाते हैं तो बच्चों का दिल करता है ये भी ले लूँ, ये भी ले लूँ, ये भी ले लूँ. मैं और मेरी वाइफ ये सोचते रहे कि इसको किस तरह हैंडल करें. तो फाइनली हमने ये डिसाइड किया कि अच्छा यार, एवरी डे यू गेट 5 pounds. You will give a budget. और हुआ क्या कि 3-4 दिनों के बाद they started saving money, क्योंकि उनको ये पता था कि ये 5 pounds तो आज खत्म हो जाएंगे. What will I do about it? So I think कंजूस बनने की मैं बात नहीं कर रहा, मैं सिर्फ कह रहा हूँ value for money. Value for money. जब कोई बच्चा ये ख्वाहिश करता है कि मुझे ये चीज चाहिए, तो उसके साथ एक छोटा सा गोल तय कर दें कि जब तुम ये करोगे तो ये मिलेगा, तो उसमें entrepreneurial abilities automatically बनने. So I think यहाँ से आप कहेंगे. So where do you see this captain developers 5 years down the road? With competition now on, with so many housing societies there as well, where do you see? अल्लाह के साथ बेहतर जानती है जी, बट मुझे जो लगता है वो ये लगता है कि I will not go for another बुचवालास. हम इसी को extend करेंगे इंशाल्लाह और इसी को बेहतर से बेहतर करते रहेंगे. जो मैं offshoots निकालूंगा, वो जो वैल्यू एडिशन हम इसके अंदर कर रहे हैं, उनकी ऑफशूट निकालूंगा. सो हॉस्पिटल इज वन ऑफशूट, कमर्शियल मॉल इज वन ऑफशूट, तो आई इंटेंड टू मल्टीप्लाई दोस. ठीक है, मोर फॉर कम्युनिटी ना. देखिए कम्युनिटी को अगेन, मेरे जो आउटकम्स हैं उनमें से एक बेनिफिट जो है वो कम्युनिटी की फैसिलिटेशन है. ठीक है, दिस इज नॉट द ओनली वन. यस, एक पैसा भी है. वन अगेन. हाँ जी, ठीक है. सो नाउ शॉर्ट क्वेश्चंस अबाउट यू. सो हाउ डू यू कंट्रोल योर एंगर? जब आप एंटरप्रेन्योर बने तो क्या आपको बहुत ज्यादा गुस्सा आना शुरू हो गया? मुझे जी पहले से बहुत ज्यादा आता था. अच्छा, पहले भी बहुत आता था. आई वाज एन एंग्री यंग मैन. एंड नाउ हाउ आर यू नाउ? अब आई थिंक आई एम नॉट दैट बैड. आई हैव लर्नड दिस थिंग कि जो चीज आप कह देते हैं उसके इम्पैक्ट बहुत ज्यादा होते हैं, तो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल कि आपने क्या कहना. सो बाज़ोकात अपना जो आप कहना चाहते हैं उसको थोड़ी देर के लिए रोक लेना, होल्ड कर ले. सो दैट हेल्प्स. सो एंड हाउ डू यू मैनेज योर स्ट्रेस? स्ट्रेस होता है, हर किसी को होता है. 2-3 चीज़ें हैं जो बचपन से मेरे जहन में बैठी हुई हैं, जो वालदैन ने भी बिठाई हैं और अल्लाह ताला की तरफ से भी बैठ चुकी हैं. एक तो आप इस एज में आके आपको जो स्ट्रेस होते हैं वो ज़्यादातर फाइनेंशियल होते हैं कि बिजनेस चलेगा नहीं चलेगा, पैसे दे सकूँगा नहीं दे सकूँगा, सेल होगी नहीं होगी. उसमें बड़ा सिंपल सा एक रूल है, वल्लाहु खैरुर राज़िकीन. सो इफ़ यू हैव अ स्ट्रॉन्ग बिलीव इन दैट, सारी कहानी खत्म हो जाती है. फिर जब भी आपको सेहत का स्ट्रेस आता है, उसका बड़ा सिंपल सा सोल्यूशन है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत. सो आई थिंक 3-4 अगर आप कुरान की आयतें अपने साथ बांध लें, जब भी आप बहुत ज़्यादा डिप्रेस होते हैं उस वक्त ये याद रख लें कि फ़बे या अला रब्बिकुम तवक्कल. तो जो कुछ आपके पास है उसके मुकाबले में जो नहीं है वो बहुत छोटा है जिस पर आप परेशान हो रहे हैं. येस, इट्स अ नेचुरल प्रोसेस. आपका ये एक सेकेंड में ख़त्म नहीं हो जाता, बट इफ़ यू कीप रिमाइंडिंग योर सेल्फ अबाउट दीज थिंग्स, आप रिलैक्स हो जाता है. क्योंकि करने वाला तो सिर्फ अल्लाह है. वी कैन नॉट, सॉरी मैं आपकी बात करता हूँ, आई वुड लाइक टू से वन थिंग ओवर हियर. बचपन से लेकर आज तक हम सारे इस चीज़ में कन्फ्यूज हैं कि किस्मत लिखी जा चुकी है और किस्मत बदली भी जा सकती है, तो ये तो बहुत बड़ी कॉन्ट्रडिक्शन है.
अगर लिखी जा चुकी है और अल्लाह ताला ने कैद कर दिया तो बदली कैसे जा सकती है। ये कॉन्सेप्ट अगर हमें स्कूलों में सिखा दिया जाए तो हम बहुत ज़्यादा क्लियर हो जाएंगे अपनी लाइफ के अंदर। मैं ज़्यादा टाइम नहीं है, मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं समझाऊंगा, एक बड़ी सिंपल सी बात करूंगा। ये कॉन्सेप्ट है तकदीर और तदबीर का, वो है ना, जो खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। कुछ परमुटेशंस कॉम्बिनेशंस हैं जो अल्लाह ताला ने लिख दी हैं, उन परमुटेशंस कॉम्बिनेशंस पे जब आप पहुंचते हैं तो डिसीजन आपका है कि मैंने राइट जाना है कि लेफ्ट जाना है, मगर राइट का रास्ता और लेफ्ट का रास्ता अल्लाह ने लिखा हुआ। सो जो नसीब लिखा हुआ है वो वन लाइन नहीं है, इट्स परमुटेशंस कॉम्बिनेशंस। फॉर एग्जाम्पल, अगर मेरे नसीब में ये नहीं है कि मैं अमेरिका जाके एजुकेशन करूं तो मैं जो मर्जी परमुटेशन कर लूं, मैं नहीं कर सकता। दिस डजंट मीन दैट आई शुड स्टॉप ट्राइंग, नो, आई विल रीच समवेयर। सो इसी तरह जब आपको ये चीज़ समझ आ जाती है ना परमुटेशंस कॉम्बिनेशंस की, तो ये स्ट्रेस और ये चीज़ें ऑटोमेटिकली इनकी एग्जिस्टेंस खत्म हो जाती है, बिकॉज आपको पता लगता है कि मेरे हाथ में सिर्फ एक्शन है। I'll be asked question for my action, not for the circumstances. You cannot change the circumstances, no? That's the uncontrollable factor. So how do you maintain this work-life balance? You're traveling from Lahore to Multan and then must be aur bahut sari jagahon pe. Does this mean that the kids and wife? I'm not good at that. Okay. For myself, I'm not good at that. For my family, I tried to achieve it. I think I've done a good job. इनिशियली मेरा इस तरह था जी कि आई यूज़ टू बी ऑन द वीकडेज, आई यूज़ टू बी इन मुल्तान एंड वीकेंड आई यूज़ टू कम हियर। फिर दो तीन साल के लिए मैंने फैमिली भी मूव कर ली थी मुल्तान। जी, मैं बेसिकली मुल्तान से हूँ जी, मैं पैदा वहीं पे हुआ हूँ, सारा कुछ एजुकेशन वहाँ से मैं चला गया था। आई केम बैक आफ्टर 18 ईयर्स। फिर मेरे बेटे का एशियन में एडमिशन हो गया तो आई हैड टू यू हैव टू कम बैक टू बैक। अब मैंने उसको इस तरह किया है कि जब मैं 4 दिनों के लिए जाता हूँ और 3 दिनों के लिए वापस आता हूँ तो ना मैं स्ट्रेच से वो काम कर सकता हूँ ना एक्चुअली फैमिली को टाइम दे सकता हूँ। अब मेरे बहुत सारे काम लाहौर में भी हैं, हॉस्पिटल रिलेटेड, कंसल्टेंट्स, आर्किटेक्ट्स, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, लॉयर, सारे इधर हैं। तो मैं अपने जो वेंडर्स हैं, सप्लायर्स हैं, तो मैं अपनी चीज़ें इस तरह प्लान करता हूँ कि 15 डेज आई वर्क देयर एंड 15 डेज आई वर्क हेयर, और उसमें फिर एक स्ट्रेच में मैं फैमिली के साथ टाइम गुजार लेता हूँ। एज फार एज आई एम कंसर्न, आई एम नॉट डूइंग अ गुड जॉब, आई एम नॉट वर्किंग आउट, आई एम अ वर्कहोलिक, स्पेशली व्हेन आई एम इन मुल्तान, बिकॉज मुझे और कुछ करने को नहीं होता तो मैं सिर्फ काम करता हूँ। ये कर तो रहा हूँ बट शायद मुझे इसको इम्प्रूव करना है। कैसे मिलती है खुशी? Say it and you are happy. Do you read books? Do you want to recommend the good books to the youth? पहले मैं ज़्यादा नहीं पढ़ता था, पहले मैं कोर्स की किताबें सिर्फ पढ़ता था। पिछले 2-3 सालों से मैंने काफ़ी पढ़नी शुरू की, अगेन बिकॉज ऑफ ईओ, मुझे आदत पड़ी है पढ़ने की। एक बुक मैं चाहूँगा कि हम सबको अपने बच्चों को पढ़ाने चाहिए, ओके, दैट्स एक तो कुरान ज़रूर पढ़ाना चाहिए। दूसरी बुक है रिच डैड पुअर डैड, वो दैट्स एंटरप्रेन्योर बनने के लिए बहुत ज़रूरी बुक है। आई थिंक टीचेस यू अ लॉट। योर मैसेज फॉर ऑप्टिमिज्म टू द यूथ? चिल करें, सब ठीक हो जाएगा। एवरीथिंग एंड्स अप, डोंट वरी। ओके, थैंक यू यासिर, थैंक यू, मोस्ट वेलकम, मोस्ट वेलकम।